हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इन्फॉर्मेटिव मेडिसिन टिप्स में। आज हम आपको बताएंगे टोरेक्स कफ सिरप के बारे में। अगर हम इसके अंदर इंग्रेडिएंट की बात करें तो डिफेंड्रेमाइन हाइड्रोक्लोराइड 12.5 mg, टर्पिनहाइड्रेट 7.5 mg, अमोनियम ऑक्सीक्लोराइड 125 mg, सोडियम सिट्रेट 55 mg के फॉर्म में इसके अंदर ये साल्ट मौजूद है। अगर हम इसके उपयोग की बात करें तो इसका उपयोग ड्राई कफ, स्मोकर्स कफ, वोपिंग कफ एंड क्रोनिक कफ एंड पोस्टल सर्जिकल कफ में इसका उपयोग किया जाता है। थैंक यू।